गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. नाउ देयर आर सम कैंडिडेट्स दोज मिस कॉम्पिटिटिव एग्जाम एवरी टाइम ड्यू टू वीकनेस इन ए पर्टिकुलर सब्जेक्ट और टू. सम पीपल आर वेरी गुड इन रीजनिंग, दे आर वीक इन इंग्लिश और क्वांट. अदर्स आर गुड इन क्वांट, वीक इन इंग्लिश और रीजनिंग. Or maybe some people are only weak in English and some people are missing general awareness. So what should be the strategy? The right strategy is understand your weak areas. The right strategy is understand your weak areas and devote most of your time in removing this weakness. I have seen people, they go on spending their time on the areas where they are already strong. Say a person is good in reasoning, he goes on spending time on reasoning. A person is good in quant, he goes on spending time on quant. It will not increase your marks. So if you are facing a problem that your marks are not improving, that means you are directing your energies towards wrong direction. You have to change the direction. So your direction should be involve your energies towards your weak areas. And how to identify our weak areas? The mocks provide the litmus test where you are weak, where you are strong. So attempt a mock test. Look at your answers. The areas where you could not attempt the answers are your weak areas. Identify that. Read the school level books. Read the basic material available on Google on those topics and strengthen your knowledge on those areas and subjects. This way, gradually you will be removing some weaknesses per day. And if you are able to improve one mark a day, that means in 30 days you are improving 30 marks. The aggregate improvement may not be 30 marks, but it can be 10 marks, 12 marks, 15 marks. So attempt this model, attempt a mock test, identify your weak areas and direct your energy towards those weak areas only. I have given you a link of a very good mock test, which is very good for identification of your weakness. Click the link, register and take yearly and half yearly plan. Along with that, you have a discount. Apply coupon code AA03. You will have 10% off. That will be helping you to strengthen and identify. That will strengthen your preparation and identification of your weak areas. Second foremost thing is some people are focused on preparation of pre. But as gap between main and pre is less, they fail in mains. So how to ward off this? The best way is you must read current affairs on daily basis. You must watch banking financial economic awareness videos on daily basis. That will keep you ready for mains all the time. For current affairs, I have suggested you a very good source. Link is available in description. Click the link. You will land up on an app. Download the app and take current year plan. Apply coupon code AA03. You will have 10% off and access to good quality current affairs. For banking financial economic awareness, I have given you a playlist. Watch 10 to 15 videos per day. Develop this habit. It is going to help you tremendously. God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. अगर हम देखें तो कुछ लोग ऐसे हैं जो काफी कोशिश कर रहे हैं मगर इंप्रूवमेंट नहीं आती है. निरंतर वो एक या दो सब्जेक्ट की वजह से फेल हो रहे हैं. कोई कैंडिडेट रीजनिंग में स्ट्रांग है तो उसका इंग्लिश और क्वांट वीक है. किसी का क्वांट स्ट्रांग है तो उसका इंग्लिश और रीजनिंग वीक है.
किसी का इंग्लिश स्ट्रांग है तो उसका क्वांट रीजनिंग वीक है, किसी का जनरल अवेयरनेस वीक है, कई लोग ओवरऑल कट ऑफ पार कर लेते हैं, सेक्शनल में रह जाते हैं। इस समस्या से कैसे बाहर निकले और इस बार हम अपना एग्जाम पार करके नौकरी लेने में कामयाब हों। इसका बिल्कुल सरल उपाय यह है कि हमें अपनी कमजोरी ढूंढनी आनी चाहिए, आइडेंटिफिकेशन ऑफ वीकनेस। यदि हम अपनी वीकनेस को ढूंढ पाते हैं और उस वीक एरिया पे पूरी एनर्जी लगा देते हैं तो निरंतर हमारे अंदर इम्प्रूवमेंट आती है। और उसका बहुत ही आसान और सरल उपाय है मॉक टेस्ट। जैसे ही आप मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं आपके नंबर सामने आते हैं, तो आपको रियल एग्जाम में फेल नहीं होता होना होता, आप घर पे ही फेल हो जाते हो। आपको पता लग गया कि मेरे को ये टॉपिक नहीं आते हैं, इन टॉपिक्स को आपको अपनी कॉपी पर नोट करना होता है, फिर टाइम टेबल बनाकर इन सब्जेक्ट्स पर ही पूरी एनर्जी लगानी होती है। पूरी एनर्जी लगाने का मतलब क्या है कि इन टॉपिक्स से संबंधित जो चैप्टर्स हैं स्कूल लेवल की किताबों में, वहां से हमें उन चैप्टर्स को पढ़ना है, इन कॉन्सेप्ट्स को समझना है और फिर उसकी प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस के लिए हम सेक्शनल मॉक टेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मॉक टेस्ट का बेहतरीन लिंक मैंने आपको दिया हुआ है, इसको आप क्लिक कर लेंगे, ईयरली हाफ ईयरली प्लान ले लेंगे और कूपन कोड AA03 लगाएंगे तो आपको 10% भी ऑफ मिल जाएगा। अब आपने मॉक टेस्ट कर लिया, अपनी कमियों को ढूंढ लिया और आपने पूरी शिद्दत के साथ उन लोगों टॉपिक्स को पढ़ना शुरू कर दिया जहां आप कमजोर हैं, आप देखेंगे प्रतिदिन एक या दो नंबर की आप में इम्प्रूवमेंट आनी शुरू हो जाएगी। अब ये एक नंबर देखने में कम है, अगर निरंतर आपका एक नंबर रोज बढ़ रहा है तो इसका मतलब 30 नंबर की इम्प्रूवमेंट आ रही है एक महीने के अंदर। ये 30 नहीं होगी क्योंकि एक रोज आई है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि 30 आ जाएगी महीने में। हो सकता है महीने बाद आपको लगे कि आप में 10 नंबर की इम्प्रूवमेंट आ गई, 15 नंबर की इम्प्रूवमेंट आ गई, ये कम नहीं है। अधिकतर लोग कंपटीशन में आधा नंबर, एक नंबर, दो नंबर से ही रहते हैं। तो निरंतर यदि हम अपने में इम्प्रूवमेंट करते चले जाते हैं तो हम कंपटीशन को पार कर पाते हैं। दूसरा, अधिकांश लोग गलती क्या करते हैं, पहले प्री की तैयारी करते रहते हैं, मेन की तैयारी शुरू ही नहीं करते, फिर प्री और रिजल्ट आने के बाद मेन में टाइम मिलता है कम और मेन हाथ से निकल जाता है। तो इससे बचने का आसान तरीका यह है कि हमें निरंतर करंट अफेयर रोज करनी चाहिए, चाहे हम प्री की तैयारी कर रहे हैं चाहे हम मेन की तैयारी कर रहे हैं, करंट अफेयर हम रोज पढ़ें। करंट अफेयर का मैंने अच्छा सोर्स आपको दे दिया, इसको क्लिक करेंगे एक ऐप पे पहुंचेंगे, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और कूपन कोड AA03 लगाएंगे, 10% आपको ऑफ मिल गया। थोड़ी थोड़ी करंट अफेयर रोज पढ़िए। दूसरी आदत डालिए बैंकिंग फाइनेंशियल इकोनॉमिक अवेयरनेस की 10 से 15 वीडियोज रोज देखने की। बहुत ही बेहतरीन सोर्स मैंने आपको दिया है, फ्री ऑफ कॉस्ट दिया है, इसका फायदा उठाइए। आपने देखा होगा जो आजकल एग्जाम्स आ रहे हैं उसमें बैंकिंग फाइनेंस के बहुत क्वेश्चंस आ रहे हैं। कई लोग बाद में आके बातें करते हैं कहाँ से आया हमें पता नहीं, पर जो लोग ये वीडियोस देख के जाते हैं वो उन्हें पता है कि हम अच्छा कर पाए। बहुत ही बेहतरीन वीडियोज मैंने आपको दी है, इसका फायदा उठाइए। गॉड ब्लेस यू ऑल।